No, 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 no. कॉमेडी साउंड इफेक्ट आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो, वो भी बिना कॉपीराइट वाला। गाइज आप इजीली बिना कॉपीराइट वाला बिल्कुल फ्री में साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो आपका खुद का मोबाइल से, और वीडियो में यूज करके वीडियो को और भी मोटिवेट कर सकते हो। गाइज आप कोई भी साउंड इफेक्ट को कोई भी जगह से डाउनलोड करके यूज कर देते हो वीडियो में, लेकिन गाइज मैं कहूंगा कि यही सबसे ज्यादा गलतियां कर रहा है आप आपका वीडियो में, क्योंकि गाइज कंपनी ने साइट खोल कर दिया है आपको फ्री साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए। गाइज आप उसी साइट में जाके डाउनलोड कर सकते हैं बहुत ही इजी तरीके से। गाइज सबसे पहले आप इसी वीडियो को बिना स्किप करके देखिए और उसके बाद जाके आप साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए कोशिश करिए, तो भी आपका वीडियो के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। और गाइज इसी वीडियो में मैंने कौन सा साउंड इफेक्ट आपको यूज करना है, कौन सा साइट से आपको साउंड इफेक्ट यूज करना है, साथ में कितना यूज़ करना है, कितना यूज़ करने से कॉपीराइट नहीं आएगा, ये सब बारे में मैं आपको 1 बाय 1 स्टेप बताने वाला हूँ। गाइस आपको ये साउंड चाहिए या वो साउंड चाहिए। गाइस आज इसी वीडियो को आप देखने के बाद बहुत ही बढ़िया बढ़िया साउंड इफेक्ट को आप यूज कर सकते हो आपका वीडियो में। तो गाइस टाइम वेस्ट ना करके चलिए हम लोग चलते हैं साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना सीखने के लिए। गाइज आप सबसे पहले चला जाएंगे प्ले स्टोर में, और प्ले स्टोर में जाके आप एक एप्लीकेशन को सर्च करना है। गाइज उसी एप्लीकेशन का नाम है नाइजेरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। गाइज आपको टाइपिंग करना है प्ले स्टोर में NIGERIACOMEDY साउंड इफेक्ट, मतलब नाइजेरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। आपको सर्च कर देने से ऐसे ही आपका सामने आ जाएगा गाइज, और उसी में आपको क्लिक कर देना है आपको लोगो अच्छा तरीके से देख के, और उसी एप्लीकेशन को ही आपको इंस्टॉल कर देना है। करने के बाद गाइज आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ ओपन कर देना है। गाइज ओपन करके आप एक एक करके चेक करके लेना पड़ेगा एक एक कॉमेडी को, और सही तरीके से डाउनलोड भी कर सकते हो। तो गाइज एप्लीकेशन इंस्टॉल होने के बाद ही आपका सामने ऐसे इंटरफेस आने के बाद आप ओपन में क्लिक कर देंगे। ओपन में क्लिक करने के बाद आपका सामने ऐसे ही इंटरफेस आ जाएगा। गाइज ये एप्लीकेशन में बहुत ही फैसिलिटीज़ है। गाइज ये एप्लीकेशन में आपको सबसे पहले में क्लिक करके आप साउंड को सुन सकते हो, और उसके बाद में पसंद आए तो उसको डाउनलोड भी कर सकते हो। तो गाइज चलिए मैं भी आपको प्ले करके एक दो साउंड को सुना देता हूँ कैसा कैसा साउंड है। और तो गाइज ये जो डाउनलोड का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक करने से डाउनलोड हो जाएगा। गाइज डाउनलोड होने के बाद आपको चला जाना है काइन मास्टर में। गाइज कॉमेडी साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो जाने के बाद आपको चला जाना है काइन मास्टर में। गाइज काइन मास्टर में जाने के बाद ये जो आपको ऑडियो वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है उसमें ही आपको क्लिक कर देना है। उसमें क्लिक करके गाइज इसी में देखेंगे आपको बहुत सारा कुछ है, एल्बम है, उसमें आपको क्लिक कर देना है। एल्बम में क्लिक कर देना है। एल्बम में क्लिक करने के बाद गाइज और सारा ऑप्शन आ जाएगा, आपको साउंड इफेक्ट ढूंढ के उसमें क्लिक कर देना है, और उसमें सब आपका जितना डाउनलोड हुआ है उतना साउंड इफेक्ट उसमें ही मिल जाएगा। उसमें से आप प्लस करके आप ले सकते हो काइन मास्टर में, और वीडियो में एडिटिंग कर सकते हो अच्छे तरीके से। तो गाइज आज का टॉपिक इतना है। गाइज वीडियो अगर आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और तो गाइस कमेंट शेयर जरूर करिएगा। गाइस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, साथ में बेल आइकन में भी प्रेस कर दीजिएगा। तो गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद।